જાડેની અંદર એક મોબાઈલ ફોન છુપાવેલો છે આ જોયા પછી મહિલા તરત સતર્ક થઈ ગઈ અને તેણે તરત જ રેસ્ટોરન્ટના મેનેજમેન્ટને જાણ કરી આ માહિતી મળતા રેસ્ટોરન્ટ મેનેજમેન્ટ વોશરૂમમાં ગયું અને ત્યાંથી તે મોબાઈલ ફોન જોયો તે શોધી કાઢ્યો જેમાં મોબાઈલ રેકોર્ડ થઈ રહ્યો હતો મામલાની ગંભીરતાને જોઈને મેનેજમેન્ટે તાત્કાલિક પોલીસને આ ઘટના અંગે જાણ કરી ઉમરા પોલીસ સ્ટેશનની ટીમ ઘટના સ્થળે પહોંચી અને રેસ્ટોરન્ટના સીસીટીવી ચેક કરવાનું શરૂ કર્યું જેથી વોશરૂમમાં કોણ આવતું હતું અને જતું હતું તે શોધી શકાય પોલીસ તપાસ દરમિયાન રેસ્ટોરન્ટનો એક સફાઈ કર્મી સામે આવ્યો જે સફાઈના બહાને મહિલા વોશરૂમમાં આવતો અને જતો હતો પોલીસે તેની પૂછપરછ કરતા તેણે પોતાનો ગુનો કબૂલ્યો ઉમરા પોલીસ સ્ટેશને રેસ્ટોરન્ટના સફાઈ કર્મચારીની ધરપકડ કરી છે જેણે મહિલા વોશરૂમમાં સિમ કાર્ડ વગરનો મોબાઈલ મૂકીને વોશરૂમમાં આવતી મહિલાઓના વિડીયો રેકોર્ડ કર્યા હતા સુરત શહેરમાં ઉમરા પોલીસ સ્ટેશન વિસ્તારમાં પીપલોદ केज चारकोल करके एक रेस्टोरेंट है वहाँ पे कल एक बहन वॉशरूम यूज करने गए तो वॉशरूम में ऊपर वेंटिलेशन की जो जाली होती है उस जाली में उन्हें कोई कैमरे जैसी चीज़ दिखाई दी तो उन्होंने कम आउट की सीट के ऊपर चढ़ के देखा तो वहाँ पे एक मोबाइल फोन जिसका वीडियो रिकॉर्डिंग चालू था ये उन बहन को मिला तो उन्होंने तुरंत आके रेस्टोरेंट के मैनेजमेंट के साथ में बात की उनको बताया कि इस तरह की ये है तो साथ में मिलके उन्होंने चेक किया और जब वो चेक करने गए तब भी वहाँ पे एक सफाई जो पुरुष सफाई कर्मचारी था वो वहाँ पे उसी वॉचरूम की सफाई कर रहा था तो उन लोगों ने तुरंत पुलिस को इन्फॉर्म किया पुलिस गई पुलिस जाने के बाद में सीसीटीवी चेक किया कि कौन अंदर गया इस दौरान कौन बाहर आया उस वीडियो रिकॉर्डिंग की जितनी लेंथ थी उसके हिसाब से सी फुटेज देखे गए तो पता लगा कि एक आदमी जिसका नाम सुरेंद्र राणा है इसकी उम्र करीब तीस साल की है मूल झारखंड का रहने वाला है और यहाँ इस रेस्टोरेंट में करीब दो साल से सफाई कर्मचारी तरीके ये काम कर रहा है इसका भाई भी इस रेस्टोरेंट में काम करता है इसने ये मोबाइल फ़ोन है जो वहाँ पे रखा था और दो मोबाइल इसके पास से बरामद हुए एक मोबाइल फ़ोन जिसमें सिम कार्ड नहीं है वो मोबाइल फ़ोन वॉशरूम में ऊपर रखा हुआ था दूसरा मोबाइल फ़ोन है जिसमें बाद में ये डाटा को ट्रांसफर कर लेता था तो आरंभिक इसके दोनों फ़ोन इसकी सहमति से फोन ओपन करके चेक किया गया तो उसमें ऐसे पाँच वीडियो मिले हैं जो अलग अलग डेट के बने हुए हैं और एक इसके घर से हमने तपास किया तो स्पाई कैम जो होता है उसका आधा पार्ट मिला है उसका बॉक्स मिला है आ, ऐसा किया मोबाइल का आरंभिक चीज़ें हमने देखी तो उसमें पता लगा कि इसका जो गूगल स्ट्री है उसमें जो पौन वेबसाइट्स हैं उनको बहुत ज़्यादा स्क्रॉल किया हुआ है इसने तो मे बी इस वजह से उसके दिमाग में ये चलता होगा आ, आरोपी अभी ज्यादा कुछ बोल नहीं रहा है आज डिटेल में तपास करेंगे नामदार कोर्ट के सामने रजू करके पुलिस रिमांड भी इसका मांगे सर ऐसा करने के कारण क्या होता है कारण कुछ नहीं बताया अभी कि आ, अभी तो कुछ बोला नहीं है कि मेरे से गलती हो गई उसने कबूला है कि उसने ही रखा था और सिम कार्ड इसलिए निकाला था कि कहीं सिम में कोई फोन आ जाए डिस्टरबेंस नहीं हो इसलिए बिना सिम का फोन ही वहां पे रखा था अभी आगे इसका क्या रीजन है और किसको किसी को दिया है या नहीं दिया है खुद ही देखा है वो सब चीजों पे अभी पूछताछ चल रही है सर ये अकेला का काम बन रहा है कि वो साथ काफी हो सकते हैं नहीं आ, दूसरा अभी तक प्रारंभिक हमारी पूछताछ में कोई भी दूसरा आदमी उसके साथ मिला हुआ नहीं है इसका छोटा भाई भी इसके साथ रहता है इसी रेस्टोरेंट में काम करता है लेकिन उसका भी अभी तक हमें प्रारंभिक दृष्टिया कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं दिखा है फिर भी हम सभी पहलुओं की तपाश कर रहे हैं इसके रूममेट जो है उनकी भी हम तपाश कर रहे हैं इसके दोस्त जो है हमारे रेस्टोरेंट में और आस पास सूरत में उन सबका भी हम तपाश कर रहे हैं आरोपी सुरेंद्र राणा છેલ્લા બે વર્ષથી કે એસ ચારકોલ રેસ્ટોરન્ટમાં સફાઈ કર્મચારી તરીકે કામ કરે છે સુરેન્દ્ર રાણા મૂળ ઝારખંડનો રહેવાસી છે પોલીસે આરોપી પાસેથી બે મોબાઈલ ફોન અને સ્પાઈ કેમેરાનો અધૂરો ભાગ જપ્ત કર્યો છે પોલીસે સીમ વગરના ફોનમાંથી અલગ અલગ તારીખે બનાવેલા ચારથી પાંચ મહિલાના વિડીયો કબજે કર્યા છે ઉમરા પોલીસે આરોપી સુરેન્દ્ર રાણા વિરુદ્ધ પુરાવા એકત્ર કરી પાસા હેઠળ અટકાયત કરવાનો પ્રપોઝલ તૈયાર કર્યો હતો આ પ્રપોઝલને પોલીસ કમિશનર દ્વારા મંજૂરી મળતા હુકમના આધારે સુરેન્દ્ર રાણાને પાસા હેઠળ ભુજની જેલ મોકલી દેવામાં આવ્યો છે સુરતથી સંવાદદાતા સંજયસિંહ રાઠોડનો રિપોર્ટ